है कि दिल दुखा है मेरा तो अपने दिल के सारे हालात लिख दूंगा। दिल दुखा है मेरा तो अपने दिल के सारे हालात लिख दूंगा। शायर हूं जनाब, अपने लफ्जों में पूरी कायनात लिख दूंगा। शायर हूं जनाब, अपने लफ्जों में पूरी कायनात लिख दूंगा। और उसे कह दो कि वो ज्यादा औकात ना करे। उसे कह दो कि वो ज्यादा औकात ना करे। मैं अपनी औकात पे आया तो उसकी औकात लिख दूंगा। इस मतलब इस जमाने को खलता है।